गुलबर्गा शहर के सेडम रोड यूनिवर्सिटी गेट के अपोजिट रामदेव नगर आजादपुर रोड पर मौजूद वेदा पब्लिक CBSE स्कूल की जानिब से आज यानी 11 नवंबर को एजुकेशन डे के मौके पर साइंस एंड आर्ट एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें स्टूडेंट्स ने चंद्रयान 3 मॉडल के अलावा दीगर साइंस, मैथ्स, सोशल, हिंदी, कन्नड़ा और कंप्यूटर इन तमाम सब्जेक्ट में मॉडल्स और प्रोजेक्ट तैयार कर काफी अच्छे अंदाज में प्रेजेंटेशन दिया है। एग्जीबिशन में कर्नाटका वन के साथ कोलैबोरेशन कर आधार कैंप ऑर्गेनाइज किया गया था, जिससे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को आधार कार्ड से जुड़ी तमाम सर्विसेज स्कूल के जरिए दी जा सके, और स्कूल मैनेजमेंट ने गेम जोन और फूड जोन भी ऑर्गेनाइज किया था। इस मौके पर चीफ गेस्ट गुलबर्गा यूनिवर्सिटी से रिटायर्ड प्रोफेसर और एक्स रजिस्ट्रार डॉक्टर SS शेट्टी सर के अलावा न्यू दिल्ली से नेशनल एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर डॉक्टर SGA माले शेट्टी सर और वेदा पब्लिक स्कूल चेयरमैन डॉक्टर RV S माले शेट्टी, प्रिंसिपल डॉक्टर RTR माले शेट्टी और वेदा पब्लिक स्कूल मैनेजमेंट, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ, पेरेंट्स और दीगर लोग इस एग्जीबिशन में मौजूद थे। इस एग्जीबिशन से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। मेरा टॉपिक है पोंगल। पोंगल तमिलनाडु प्रांत का सबसे लोकप्रिय त्यौहार है। इस धान की फसल को घर लाने के खुशी में पोंगल बनाया जाता है। पोंगल में 4 दिन और 4 तरीके का पोंगल है। सूर्य पोंगल, मट्टू पोंगल, भोगी पोंगल और कन्या पोंगल। इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम इज एन सस्टेनेबल एग्रीकल्चरल फार्मिंग सिस्टम विच इंटीग्रेट्स लाइव स्टॉक, फूड प्रोडक्शन, एनिमल हस्बेंड्री, फिशरी एंड अदर थिंग्स which benefit each other in this system. Actually, the sunlight is absorbed by the PV cells on the panel. This energy creates electrical charges that move into response to an internal electrical field in the cell, causing electricity to flow. Information communication technology is a technology which is used for creating, transmitting, sharing and storing information. Throughout the history, people used several methods of sending messages through a long distance. Now I would like to explain how it works. These are the sender systems which will send messages through the communication tower, antenna tower, tower stations, and it will be received by the receiver systems. Myself is Meena. I am studying in 7th standard. Today my project topic is urban areas. This is hospital, this is park, this is apartment, and this is village. Collage is a form of visual arts in which visual elements are combined to create a new image. Collage is formed by which is made up of overlapping pieces of material. Myself Nagesh of class 9 and my project topic is mesh topology. Mesh topology is a type of computer network in which one node is connected to the another node in a network. ATM is an electronic device that allows customer to complete basic transaction without the aid of branch representative. Good afternoon, sir. My name is Lux. I am from class 6th. Today my project work name is Star Network Topology. Morning, sir. My name is Sanvi. I am studying in 5th standard. My project name is Wi-Fi. Explanation: a wireless router or a Wi-Fi router is a device that performs the function of router. Sir, myself Athara. I am studying in 8th standard. Today's my topic is satellite communication. Satellite communication is a transporting information from one place to another in orbit around the Earth. Good afternoon, sir. My name is Zubair from 5th standard, Veda Public School. My topic name is firewall. Good morning, sir. Myself Mayur of class 8. Today's my topic is resources. Anything that can be used to satisfy a need is known as resource. Good morning, sir. Myself Ashwi from class 8. Today's my topic is the Indian Constitution. A constitution is a set of laws that the citizens of that country have agreed upon. Good morning, sir. Myself Shrika Jimari. I'm studying in 6th class. Today's my English exhibition project is biography on Kalpana Chawla. She is Kalpana Chawla and it is her rocket, that is Space Shuttle Columbia. I'm Saiti of class 9.
Today my English exhibition topic is Autobiography of Albert Einstein. Albert Einstein was born on March 14. His mother name is Pauline Einstein. His father name is Herman Einstein. Studying in 4th standard. Today my topic is a word that describe a noun or pronoun is called as adjective. ನಾನು ಮೂರನೇ ತರಗತಿಯಲ್ಲಿ ಓದುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಇವತ್ತು ನನ್ನ ಚಟುವಟಿಕೆ ನಮ್ಮ ಕಲಬುರಗಿಯ ಶರಣ ಬಸವೇಶ್ವರ ದೇವಸ್ಥಾನ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಪ್ರಜ್ವಲ್. ನಾನು ಏಳನೇ ತರಗತಿಯಲ್ಲಿ ಓದುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ನನ್ನ ಚಟುವಟಿಕೆ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಲಾಂಛನಗಳು. ಶುಭ ಮುಂಜಾನೆ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ನಂದಿನಿ. ನಾನು ಮೂರನೇ ತರಗತಿಯಲ್ಲಿ ಓದುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಇವತ್ತು ನನ್ನ ಕಾರ್ಯ ಸಂಕ್ರಾಂತಿ ಹಬ್ಬ. ಶುಭ ಮುಂಜಾನೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ. ಮೈ ನೇಮ್ ಇಸ್ ಅಕುಲ್. ಮೈ ಸ್ಟಡಿಂಗ್ ಇನ್ ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಗಂಗಾ. My topic is पद जोड़ी. मेरा नाम इंचा रहा. मैं चौथी कक्षा में पढ़ती हूँ और मेरा विषय है सौर्यमंडल. सौर्यमंडल में 8 ग्रह है और एक सूर्य होता है. मेरा नाम श्लोक है. मैं छठी कक्षा में पढ़ता हूँ. आज का मेरा विषय है राम मंदिर. मैं राशेकर. मैं 8वीं कक्षा में पढ़ता हूँ. आज का विषय है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा. हम सभी सड़क सुरक्षा का नियम पालन किया तो हमारा जान बच सकती है. हम सभी नियमों पालन करना चाहिए. गुड मॉर्निंग एवरीवन. सो टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ दिस सर्कल. गुड आफ्टरनून सर. माय नेम इज अक्षय. आई एम स्टडीइंग इन 6th स्टैंडर्ड. टुडे माय टॉपिक इज फाइंडिंग एलसीएम एंड एचसीएफ. सो द फुल फॉर्म ऑफ एन एलसीएम इज लोएस्ट और लीस्ट कॉमन मल्टीपल. Myself Marty from class 8. My project topic is solar power irrigation system. Good morning sir. My name is Satvik. I am of class 6. My topic is water dispenser. Good morning sir. My name is Jagdeshwari. I am studying in 6th standard. Today my topic is water purificate. Thank you.
Good afternoon, sir. Myself, Veenashree from class 9. My topic is portrait. A still life drawing is an artwork that depicts still life objects. For example, books, drinking glasses, flowers. Abstract art uses visual language of shape, line, form, color to create a composition which may exist with a degree of independence from visual language to the world. Good morning, sir. My name is Tanushree. I am studying in class 7. Today's my topic is installation art. बच्चों का एजुकेशन का बारे में देखने से इनका जो भी है पढ़ाई का बारे में और सामान्य ज्ञान का वो अच्छा तरह से एक्सप्लेन कर रहे हैं बच्चे लोगों को। और ये अपकमिंग स्कूल है, ये और भी आगे बहुत अच्छा कर सकते हैं। बच्चों का भी अच्छा नॉलेज है, क्योंकि मैं बच्चों से पूछताछ किया तो उसका बारे में जानकारी है, जो भी है अच्छा कर रहे हैं। तो ये वेदा पब्लिक स्कूल है, वेदा पब्लिक स्कूल अच्छा पढ़ाई के लिए ठीक है गुलबर्गा का। नमस्ते, आज यहाँ आर्ट्स, साइंस और मैथमेटिक्स के बारे में जो जो छोटे छोटे बच्चों में नहीं जो प्रोजेक्ट किया है वो बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुंदर है, और इससे भी आगे बच्चे करेंगे यही उम्मीद है। लेकिन ये बार बहुत ही डिफरेंस है, अलग अलग है। आर्ट्स ग्रामर में जितना डीप में हो सके उतना एक्सप्लेन किए छोटे छोटे बच्चों ने, फोर्थ 1 से लेकर 10 तक बहुत ही अच्छा एक्सप्लेन किए। कोई प्रोनाउंस के बारे में बोले है, कोई डिग्री के बारे में पूछे, कोई टेंस के बारे में बोले, लेकिन अलग अलग बहुत ही अच्छा इंग्लिश के बारे में बोले। और रहा मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में भी जो काउंटिंग वर्ड्स रहते हैं उसमें एक्सप्लेन कैसे कर सके, इन बच्चों से सीखना चाहिए। आई एम वेरी ग्लैड टू सी द एग्जीबिशन ऑफ द आर्ट्स एंड साइंस एंड रूरल कॉन्सेप्ट एंड ऑल द लैंग्वेज लैब्स, दे आर वेरी गुड एंड दैट इज क्वाइट एनकरेजिंग एंड आई कांग्रेचुलेट द स्टूडेंट्स एंड कंसर्न टीचर्स एंड ऑल्सो पेरेंट्स फॉर देयर एनकरेजमेंट टू देयर रिस्पेक्टिव चिल्ड्रन। दिस विल एनहांस इन फ्यूचर दे विल cope up with that Make in India concept. So all these practicals are more important than the theory. This is what I congratulate the management and the principal and staff members. Namaste, mera naam Manjunath Patil, Karnataka 1 zonal project coordinator hai. Aaj Veda Public School mein jo exhibition chal raha hai har saal ke tahat, इसके वजह से हमारे वेदा पब्लिक स्कूल के चेयरमैन प्रिंसिपल रवि सर ने रिक्वेस्ट किए थे कि कर्नाटका 1 का आधार कैंप चाहिए, इसलिए हम पेरेंट्स को और स्टूडेंट्स को यूज़ होने के लिए हम आधार कैंप आज वेदा पब्लिक स्कूल में कर रहे हैं। इसलिए आज मैं शुक्रिया अदा करता हूँ रवि सर को हमको इधर इन्वाइट करने के लिए। नमस्ते सभी लोगों को, मेरा नाम रवि मल शेट्टी, वेदा पब्लिक स्कूल CBSE स्कूल है। आज हमारे यहाँ साइंस एग्जीबिशन और आर्ट एग्जीबिशन का आयोजित किया गया है, जिसमें काफ़ी सारे बच्चे अपने अपने मॉडल्स वगैरह बना के प्रस्तुत कर रहे हैं, साथ ही अच्छा प्रेजेंटेशन भी हो रहा है। काफ़ी पेरेंट्स भी आके और जितने बच्चों का एग्जीबिशन है काफ़ी धीरे से उसको आके देख के उसको समझने की भी ये कर रहे हैं, जिससे बच्चों को प्रोत्साहन मिलता है और बच्चों को जो भी है उनको आगे के फ्यूचर में कुछ भी उनका प्रेजेंटेशन रहा, स्टेज फेयर रहा, तो उनको काफ़ी सारा उपयोग होता है आगे के इसमें। और इसके साथों साथ में हम लोग आधार कार्ड का कैंप भी आयोजित किए हैं, वहाँ जहाँ से पेरेंट्स को काफ़ी लोग वर्किंग है जिनको टाइम नहीं मिलता है टाइम पे जाके आने ये करने के लिए, तो ये कैंप की वजह से उनको भी काफ़ी सहूलत हो जाता है इधर ही, जिससे आधार में कर्नाटका 1 उनको भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो आके एक ही इसमें उन्होंने आके कैंप का आयोजित किया है। साथ में गेम्स का भी स्टॉल्स लगाया गया है, काफ़ी बच्चे पढ़े के साथ में थोड़ा एंटरटेनमेंट भी कर सके और फूड जोन भी अरेंज किया गया है। ये जो है हम हर साल साइंस एग्जीबिशन करते हैं अपने स्कूल में, तो जिसमें हर सब्जेक्ट के लेके ही हम लोग इसको करते हैं।
और मैं आज के चीफ गेस्ट SS चेट्टी सर रिटायर्ड ऑफिसर है और का HK सोसाइटी के वो भी रह चुके हैं, वो उनको शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। साथ साथ में डॉक्टर SG मल शेट्टी सर जो IST के ट्रेजर नेशनल ट्रेजर है और प्रिंसिपल आरती पाटिल मैम उनका और का पूरे मेरे स्टाफ मेंबर्स के और पूरे पेरेंट्स को धन्यवाद कहना चाहता हूँ जो इस प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाए गए। और मैं पेरेंट्स को ये दरखास्त करता हूँ, बच्चों को इनक्रेज कीजिए, उनको मॉडल्स रहने दो, हर एक इसमें हिस्सा लेना चाहिए आज के बच्चों को, जिससे उनको क्या एक्सपोजर मिलता है।